बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीकत में वो लुत्फ़ ज़िंदगी पाया नहीं करते, हकीकत में वो लुत्फ़ ज़िंदगी पाया नहीं करते जो नाम मुस्तफ़ा से दिल को बहलाया नहीं करते। आज हम अपने दोस्तों को इस वीडियो में रोज़ा रसूल और मस्जिद नबवी का दीदार करवाएंगे। मैं अपने दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि आप वीडियो देखते जाएं और अल्लाह ताला के हुजूर अपने हाथ उठाकर ये दुआ भी करते रहें कि अल्लाह ताला हमें भी इसका दीदार नसीब फरमाए। और ये बात याद रखना कि वहाँ वही लोग जाते हैं जिनको बुलावा आता है, ऐसा नहीं कि आपको बुलावा नहीं आया। यहाँ अरबों रुपए के मालिक लोग मैंने देखे, लेकिन वो ना कभी हज कर सके और ना ही उम्रा। और मैंने ऐसे लोग भी देखे जो कि उधार लेकर जाते हैं और उम्रा, हज और रोज़ा रसूल का दीदार करके वापस आ जाते हैं। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक बुलावा होता है। आप भी हर नमाज में हाथ उठाकर अल्लाह ताला से ये दुआ किया करें कि या अल्लाह हमें भी अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े का दीदार फरमा, मस्जिद नबवी और खाने काबे का दीदार फरमा। इस वीडियो को आप दोस्तों ने आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, और अगर किसी दोस्त ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि